मैं हूँ पाकिस्तानी टैंक और है किसी में हिम्मत जो मेरा मुकाबला कर सके। अरे बेटा अपने औकात में रह के बोल। मैं हूँ तेरा बाप इंडियन आर्मी का मिसाइल ट्रक और मैं हूँ चाइनीज टैंक। अच्छा बेटे तो चल आज देखते हैं किसमें कितना है दम। हाँ चल आज देख ही लेते हैं। मेरा इंजन 22,000 सीसी का होता है जो 1200 HP की पावर देता है। और सर तुम्हारा बोला था ना बेटे बाप से पंगा नहीं। मेरा इंजन 27,000 सीसी का होता है जो 1500 HP की पावर देता है। अरे इतना पावर है तो क्या हुआ, तुझे कोई लाइक नहीं करेगा। अबे तू चुप कर, ये इंडिया वाले हैं, ये मुझे लाइक भी करेंगे और सब्सक्राइब भी करेंगे। और मेरा इंजन तो 25,000 सीसी का होता है जो 1250 HP की पावर देता है। अच्छा बेटा मेरी प्राइस है 60 करोड़ और मेरी प्राइस तो 70 करोड़ है। और सर आप कितने में आते हो? बेटा हम तुम दोनों को औकात से बाहर आते हैं क्योंकि मेरी प्राइस है पूरे 125 करोड़। अरे जो भी ऊपर मेरा फैंस तुम दोनों से ज्यादा है। अरे वो तो पब्लिक डिसाइड करेगी ना। हाँ पब्लिक पर ही छोड़ देते हैं।